ये जो इसकी ग्रिप है वो निकल जाती है। दूसरे में है क्या? हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। जब एथर का एक्सीडेंट हुआ था तब उसका राइट साइड का एक जो हैंडल ग्रिप रहता है वो ख़राब हो चुका था और एक साइड से उसका टेयर हो चुका था। तो जब उसको इंश्योरेंस वगैरह में डाला था तो उन्होंने चेंज करके नहीं दिया है मुझे। तो अभी क्या इशू हुआ है मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर से जो लेफ़्ट साइड का ये जो है ये आपको कम्प्लीटली मिल जाता है पूरा का पूरा सेट, और यहाँ पर आपको ये सेट कम्प्लीटली चेंज करना पड़ता है और इसकी कीमत रहती है 2500 से 3000 तक। और ये देखो यहाँ पर से हैंडल ग्रिप इसकी टेयर हो चुकी है, तो इसको चेंज करना ही है क्योंकि जैसे ही हम लोग रीजन वगैरह करते हैं तो इसको थोड़ा आगे पुश करना पड़ता है और ये जो इसकी ग्रिप है वो निकल जाती है। मैंने ये जो ग्रिप है वो चेंज नहीं करने का सोचा है क्योंकि ये जो ग्रिप है ये हम लोग नहीं हटाएंगे, इसके ऊपर ही डायरेक्टली दूसरी वाली ग्रिप चढ़ाएंगे। तो मैंने ऑनलाइन भी बहुत चेक किए इसके बारे में, तो ये नहीं मिल रही थी साइज़ वगैरह में। फ़िलहाल तो अभी चलते हैं एक दुकान पे जहाँ पे हम लोगों को अगर मिलती है ऐसे वाली ग्रिप तो फिर सही है। दूसरे में है क्या? दूसरे में और वो है कि अलग अलग है। असं ओके गाडी कोण असतं ते ही बसतली हे वयर बसतं ते तिथे दाखव. हे गोल असतं बारीक गोला ऑल स्प्लेंडर ना कशें बसयता मुठी काडच्यो पडटा हेका बसयता जाल्यार कसली गाडीची म्हणजे भाई प्रायस किती आहा रे अरे भाई हां तुमची प्रायस किती आहा 450 जोडीची बरी गल्ली आज सुधारला दाखव. बरी मतलब हे बरी ते मतलब रबर ते हे जल्दी वयता ते पाणीला आले मग पाऊस आले अभी तो हमने फ़िलहाल ये वाली परचेज़ की है, तो स्टोर पे वगैरह आपने देख लिया होगा कि कैसे क्या वगैरह अवेलेबल थी। तो वो वाली बिल्कुल भी पसंद नहीं थी और यहाँ पे जो दोनों साइड में ओपन दिख रहे हैं, ठीक है, तो मुझे चाहिए थी ऐसी एक साइड में क्लोज़, लेकिन वो वाली मुझे नहीं मिली है। लेकिन अभी चल जाएगा क्योंकि मैं इसके ऊपर ही लगाने वाला हूँ इसको, क्योंकि हम लोग इसके ऊपर से सिर्फ जो ग्रिप वगैरह रहती है वही चेंज करेंगे, इसके हैंडल वगैरह चेंज नहीं करेंगे। तो हम लोग सीधा इसके ऊपर ही इंस्टॉल करेंगे। बाकी ये आप देख सकते हो कि इसकी जो साइड से लेंथ है वो बहुत ज़्यादा है, तो इसको हम लोग अगर नहीं चाहिए तो हम लोग इसको कट भी कर देंगे। फ़िलहाल अभी जल्दी से इसको इंस्टॉल करते हैं और देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पे जो एक्स्ट्रा ग्रिप है यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, ठीक है, इसको हम लोग कट करके ले लेंगे क्योंकि अगर हम लोग बाद में उसको कट करते हैं तो ये टेढ़ा मेढ़ा हो सकता है। तो पहले इसको कट करके ले लेंगे साइड से थोड़ा सा। तो यहाँ पे हमने एक कट कर लिया है, तो दूसरा भी कट करेंगे यहाँ पे।
तो गाइस यहाँ पे दोनों परफेक्टली कट हो चुके हैं, आप लोग देख सकते हो। ठीक है, तो अभी इसको थोड़ा सा ग्रीस लगाएंगे, मतलब कि ऑयल, ताकि आसानी से जा सके, और इसको इंस्टॉल करते हैं। तो यहाँ पे ऑयल हम लोग इसको थोड़ा सा ग्रीसिंग करेंगे। तो गाइज़ इसको हम लोग डायरेक्टली इसके ऊपर इंस्टॉल करने वाले हैं, तो इसीलिए हमने ये किया है। तो इसको इंस्टॉल करते हैं। तो एक साइड से हम लगा के तो गाइज़ यहाँ पे एक तरफ से आप लोग देख सकते हो कि परफेक्टली फिट हो चुका है। ठीक है, तो अभी दूसरी तरफ भी हम लोग इंस्टॉल करेंगे, और थोड़ी सी ग्रीसिंग ज़्यादा करनी पड़ेगी अगर आपकी हार्ड वगैरह आती है तो आप लोग देख सकते हो कि कितनी आसानी से ये जा रहा है। ठीक है, तो दोनों जगह पे हमने इंस्टॉल कर लिया है, आप लोग देख सकते हो, और कितनी परफेक्टली ये इंस्टॉल हो चुका है। ठीक है, तो जो भी आप लोग एक्स्ट्रा ऑयल वगैरह लगाओगे तो ये यहाँ पर से साइड से सारा का सारा ऑयल निकल आएगा, ये देखो। ठीक है, तो इसको बाद में आप लोग पोंछ लेना, बाकी इंस्टॉलेशन तो प्रॉपर हुआ है, और ग्रिप भी काफ़ी अच्छी मिल रही है हाथ को। बाकी ये ब्लैक कलर में थे, तो इस गाड़ी पे वो ब्लैक कलर मैच हो रहा है इसका। ठीक है, और इसके जो दोनों साइड से ओपन थे, तो यहाँ पर से तो ये इस तरफ से क्लोज़ हो गया, और इसका जो हैंडल बार का पहले का ग्रिप था, इसके वजह से ये कुछ भी नहीं पता चल रहा है, देख लो। तो ये हैंडल बार्स सिर्फ मैंने 30 रुपीज़ में ख़रीदे हैं, और ये हमने स्टोर से ख़रीदे हैं। ठीक है, तो ये हैंडल बार आपको कैसे लगे वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। बाकी अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक भी कर देना, और हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। ऐसे ही नए वीडियोज़ के लिए बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, टिल देन बाय बाय, टेक केयर।